સુખરામનગરમાં મકાન પડવાની ઘટના પર એમસીના વિપક્ષ નેતા શાહઝાદ ખાન પઠાણની પ્રતિક્રિયા સામે આવી છે એમસી દાવો કરે છે કે ગરીબો માટે આઠ હજારથી વધુ મકાનો બનાવે છે શહેરમાં દસ હજારથી વધુ મકાનો જર્જરીત છે સુખરામનગર વિસ્તારમાં આજે ઘટનામાં ચાળીસથી વધુ લોકોને બચાવે છે એમસી પોલિસી બનાવે છે પણ અમલ થતો નથી ગરીબોને જર્જરિત આવાસમાં રીડેવલપમેન્ટ કરવા જવું પડે છે जनता ने कॉर्पोरेशन वे मिसकोम्युनिकेशन कारण कामों नहीं आ मामले शू कह रहा है विपक्ष नेता था। सहजाद खान पठान सामदाबाद म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन ये दावा करता है कि गरीबों के लिए आठ हजार से अधिक आवास बना के रखे हुए हैं वही दूसरी और परिस्थिति तो ये है कि अहमदाबाद शहर में से कई आवास बने गए थे जो अभी काफी जर्जरित हालत में है दस हजार से अधिक ऐसे आवास अहमदाबाद शहर में मौजूद है जो कि कभी भी वहाँ पर बड़ी दुर्घटना हो सकती है आज उसका एक उदाहरण सामने भी आया सुखराम नगर में एक गोमतीपुर विस्तार में एक आवास की गैलरी टूटने से अहमदाबाद फायर रेस्क्यू के द्वारा 40 से अधिक लोगों को वहाँ से उतारा गया बहुत बड़ी दुर्घटना हो सकती थी लेकिन अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ऐसी घटनाओं के बाद भी सुधरने का नाम नहीं लेता पॉलिसी तो बनाई जाती है लेकिन वो पॉलिसी पेपर पर रह जाती है अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का जो हाउसिंग सैलर और एस्टेट डिपार्टमेंट है उनसे खास विनती की जाती है कि ऐसे कई आवास है जो जर्जरित हालत में है उनसे कम्युनिकेशन कर कर ऐसे ऐसे आवासों का रीडेवलपमेंट करना चाहिए एक तरफ तो नए नए बजट में नए नए दावे किए जाते कि गरीबों को आवास दिया जाएगा लेकिन सबसे पहले तो जो आवास जर्जरित हालत में है उनको भी रीडेवलपमेंट नहीं करने में आता है तो कांग्रेस पार्टी पार्टियाँ सबसे बड़ा सवाल उठाती है कि हजारों करोड़ रुपए का बजट तो निकाला जाता है लेकिन वहां पर गरीब आवास का रीडेवलपमेंट कहीं नहीं किया जाता जो भी कम्युनिकेशन जनता और अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के अभाव के कारण आज ऐसे कई आवास है जिनको रीडेवलपमेंट में डालना है लेकिन वो मिसकम्युनिकेशन कारण से उनका रीडेवलपमेंट नहीं हो पा रहा है હવે સાંભળ્યા હતા વિપક્ષ નેતા શહેઝાદ ખાન પઠાણ જે રીતે તેમણે ગંભીર આક્ષેપો કરવાની શરૂઆત કરી છે તેના કારણે મામલો ગરમાયો છે દર્શક મિત્રો આવત વિડીયો જોવા માટે એનકવરેજ ન્યૂઝ જોતા રહો